निजी यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद के शोबा मीडिया साइंस के तलबा और तलबात ने प्लास्टिक बैग में कमी की मुहिम सेफ नेचर सेफ फ्यूचर के उन्वान से सेमिनार का एहतमाम किया। यूनिवर्सिटी में 2 माह से सेफ नेचर सेफ फ्यूचर के उन्वान से जारी मुहिम सेमिनार की शक्ल में अख्तिताम पजीर हो गया, जिसमें तलबा और तलबात समेत मुख्तलिफ मकातिब फिक्र के लोगों ने शिरकत की। माहौलियाती मैदान के डॉक्टर जैगम अब्बास समेत दीगर मुकर्रिरीन ने माहौल को साफ रखने के हवाले से एहतियाती तदाबीर और आगाही भी दी। 2 माह से जारी मुहिम में सर्वे, आगाही पिलाने बारे पोस्टों और सोशल मीडिया पर प्रमोशन जैसी आउटडोर और इनडोर सरगर्मियां भी शामिल रही। प्रोडक्शन टीम के साथ जिशान सैयद, न्यू न्यूज़ इस्लामाबाद।